तुम लोग का ठीक है, पहले हम खिंचाएंगे। एकदम लग रहा था कि प्लेन आ गया। लग रहा था। हाँ। अरे यार बच्चे ने भाई व्लॉग खराब कर दिया यार, बताओ। अरे नहीं मत करो, गिर जाओगे, सुनाइए। गिर जाओगे। नहीं सर, नींद आ रहा है, बहुत नींद आ रहा है, बहुत आवाज़ कर रहा है। थोड़ा उधर वीडियो बना लीजिए सर, हटा लीजिए, लग बहुत आवाज़ आ रहा है। आप हटा लीजिए सर लंबा गाड़ी हम कैसे हटा लें? तो ये आपका जितना लंबा तो भाई यार 2 पार्ट में व्लॉग था। पिछला वाला व्लॉग आप लोगों ने देख लिया होगा कि मैंने आप लोगों को आवाज़ नहीं सुना पाई थी, वहाँ पे परेशानी हो गई थी। तो अभी ग्राउंड चल रहे हैं, ग्राउंड पे प्रॉपर यार मुझे और भी 2-3 रील्स बनानी है, वीडियोस बनानी है। तो अभी ग्राउंड लेके चल रहा हूँ आप लोगों को, और ग्राउंड पे प्रॉपर आप लोगों को यार देख लो यार, बाइक की रुख वगैरह देख लो और वीडियोज़ वगैरह आप लोग एंजॉय करो। ग्राउंड जाके भाई प्रॉपर काम होगा हमारा, प्रॉपर काम। तो चलो यार चलते हैं ग्राउंड, फिर करते हैं भाई बातें। तो भाई यहाँ पे ग्राउंड आ गए हैं, भूसा लेके आप लोगों को पहले स्टॉक इसकी आवाज़ सुनाएंगे। बट बता दूं भाई कि अभी इस पे जो ऑस्टिन रेसिंग 95 क्या हवा भूसा है ना? हवा भूसा नहीं, हाया भूसा है बाबू। एक बार इसका साउंड सुनाइए ना। नहीं अभी नहीं बाबू, अभी थोड़ा वीडियो बना रहे हैं। अभी नहीं बाबू, सुनाइए। थोड़ी देर में, ठीक है, वीडियो बनाएंगे उसके बाद, सुनाइए ना। थोड़ी देर बाद बाबू। सुनाइए। अभी नहीं बाबू, थोड़ी देर में वीडियो बना लेते हैं। सुनाइए। अरे यार बच्चे ने भाई व्लॉग खराब कर दिया यार, बताओ। अरे नहीं मत करो, गिर जाओगे, सुनाइए। गिर जाओगे। अरे नहीं चला पाओगे यार, नहीं चला पाओगे। सुनाइए ना, सुनाइए। अरे यार देखो तुम्हारे दोस्त लोग भी आ गए। नहीं सुनाइए, आप उनको सुनाइए। बोल रहा बाइक चला लेगा, बोल रहा चला लेगा, चला लेगा। सुनाइए। भाई आप लोग की आवाज़ सुन रहे हैं की? भाई ये ऑस्टिन रेसिंग की कुछ आवाज़ है, भाई ये ऑस्टिन रेसिंग की कुछ आवाज़ है, देख लो भाई, काफ़ी लाउड है। बट योशीमुरा डालेंगे ना तो आवाज़ दब जाएगी और आवाज़ थोड़ी सी बाइक की कम हो जाएगी, ठीक है। वहाँ पे परेशानी हो गई थी लोगों को, इसलिए भाई यहाँ पे आके बताया आप लोगों को। भाई पर बहुत धन्यवाद। कैसा लगा भाई आवाज़? एक नंबर, गजब। कैसा? उधर देख के बोलो, उधर देख के। बस आवाज तो एकदम लग रहा था कि प्लेन आ गया। लग रहा था? हाँ। तो तुम कितना दूर से सुन के आए आवाज़? वहाँ थे, बहुत दूर में थे। ठीक लगा आवाज़? चला लेगा? कर दे भाई। कौन सा बाइक, कौन सा हवा भूसा? क्या? हवा भूसा है क्या? हवा भूसा है। हायाबुसा है ब्रदर, हायाबुसा। आया भूसा है, धूम में चलाया गया था ना। ये धूम का बाइक। दो साइलेंसर, और इतना बड़ा आवाज़ सुन के आए क्या? भाई देख लो आवाज़ कितनी लाउड है। हम लोग उधर फिर देख रहे आवाज आ रही किस चीज का, फिर हम लोग दौड़ के आए, फिर देखे कोई आवाज आई तो धूम का बाइक आ गया। तो बोल रहे धूम का बाइक आ गया, दिख रहे नहीं। ठीक है। मस्त बाइक आपके साथ इधर आ जाओ। ठीक है, ओके। थोड़ा सा वीडियो बना लेते हैं, ब्लॉग थोड़ा साइड हो जाओ, ठीक है, इधर आ जाओ। तो भाई यार जो मेन रोल है एग्जॉस्ट का ही रोल है, बट अपन एग्जॉस्ट चेंज करेंगे, योशीमुरा की भी मजा लेंगे। भाई यहाँ पे बच्चे बोल रहे हैं यार कि बाइक पे फोटो खिंचवानी है। फोटो भाई पहले मेरे को, अरे बाइक गिर जाएगा अभी, बाइक गिर जाएगा आराम से। भाई मेरे को भाई एक एक करके खिंचाओ यार। मेरा होना चाहिए यार, वैसे थोड़ी ना होता। भाई मेरा भाई मेरा पहले होना चाहिए। भाई लड़ रहा है। नहीं भाई पहले मैं खिंचाऊंगा भाई। भाई बाद में खिंचा लेना। भाई पहले मेरे को खींचने दे। तुम लोग का ठीक है, पहले हम खिंचाएंगे। अरे बाप रे बाप, मेरा ही होना चाहिए क्या यार? पहले हम खिंचाएंगे भाई। मेरा तो हम खरीदेंगे, बोलो। मेरा है तो हम एक एक करके खिंचा लो, ठीक है भाई, एक एक करके लाइन बाय लाइन। आप लोगों को वॉक अराउंड दिखाऊंगे। वॉक अराउंड आपको बाइक का मैंने नहीं दिखाया है प्रॉपरली, सिनेमैटिक टाइप आपको वॉक अराउंड बाइक का दिखा देंगे, ठीक है भाई। और तो छोटा सा व्लॉग कर रहा था भाई, आई होप एंजॉय करा होगा आपने व्लॉग। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। तो चलते हैं यार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।
ਉਹ ਰੱਖੀ ਨਾ ਮਸ਼ੂਕ ਨਾ ਹੀ ਰੱਖੇ ਫੇਕ ਯਾਰ ਲੋੜ ਪੈਣੀ ਉੱਤੇ ਕਰਨ ਪਿੱਠ ਪਿੱਛੇ ਵਾਰ ਕੋਈ ਯਾਰੋ ਲਿੰਕ ਇੱਥੇ ਕੱਟਦਾ ਫਿਰੇ ਪੱਕੇ ਯਾਰ ਬੈਠੇ ਹੋਣ ਯਾਰ ਦੀ ਮਸ਼ੂਕ